फ्रेंड्स वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सो गाइस थर्ड पार्ट पे आपका स्वागत है। तो यहाँ पे जो है विशाल मेगा मार्ट में, जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में आपने देखा होगा माइक्रोवेव देख रही थी, तो प्राइस के अकॉर्डिंगली भैया ने सजेशन दिए थे, बट मुझे समझ में नहीं आया। माइक्रोवेव वैसे तो मुझे सारे अच्छे लगे, बट मुझे जो है बिग क्वान्टिटी में चाहिए था, जिसमें जो है अगर मैं क्लाउड किचन ओपन करूँ तो बढ़िया तरीके से पिज़्ज़ा एंड ये सारी चीज़ें बन पाए। तो गाइस अभी समझ में नहीं आया, तो मैं जो है लेट हो रही थी, स्पेक्स बनवाने जाना था एंड इवनिंग टाइम पे निकली थी, मुझे बहुत सारे काम करने थे। तो मैंने सोचा कि चलो जल्दी से चल के बिलिंग कराया जाए, बाद में देखा जाएगा। अभी विजय सेल्स क्रोमा वगैरह भी जाना है। एंड गाइस ये देखिए विंटर की बहुत ही अच्छी सेल थी एंड अच्छे लगे, बट टाइम नहीं मिला मुझे आपको दिखाने का। तो अगर आपको फुल वीडियो चाहिए होगी तो मुझे एक बार डेफिनेटली बताइएगा, तो मैं आपको डेफिनेटली शेयर करूँगी विंटर्स में क्या क्या स्टॉक आया है। सो अगर गाइस आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। चलिए गाइस।